जिसको अगर आप खरीद लेते हो तो ये आपकी जिंदगी की सबसे बड़ी गलती बन जाएगी। और लास्ट वाले ट्रैक्टर का तो हर चीज बहुत ज्यादा बेकार है, तो उसे बिल्कुल भी मिस मत करना। तो भाई नंबर 3 पर आता है महिंद्रा 275 DI, जिसकी बिल्ड क्वालिटी काफी ज्यादा घटिया है और ये ट्रैक्टर काफी ज्यादा पुराना है, इसीलिए आप इसको कबाड़ में भी फेंक देना। और नंबर 2 पर आता है सोनालिका 65 DI। भाई इस ट्रैक्टर की बिल्ड क्वालिटी काफी ज्यादा बेकार है, क्योंकि ये ट्रैक्टर टोचन करते टाइम पलट के टूट जाता है और इसकी बिल्ड क्वालिटी वहीं पर दम तोड़ देती है। अब लास्ट वाले को देखने से पहले बजरंगबली के सच्चे भक्त वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करके कमेंट में दिल से 3 बार जय श्री राम जरूर लिख देना। अब गाइस फाइनली नंबर 1 पर आती है न्यू हॉलैंड 3630, जो कि शुरू में तो काफी अच्छा परफॉर्मेंस दिखाती है,